तो ये है दोस्तों टॉरेक्स कफ सिरप। आज मैं इसका रिव्यू लेकर आया हूँ। ये सीसी मैंने लगभग आधी मैंने ख़त्म करी, आधी मेरी मम्मी ने ख़त्म करी। इसका रिव्यू ऐसा है दोस्तों, ये आपकी खांसी तो ठीक करेगी दोस्तों, लेकिन इसे पीने के बाद आपको नींद बहुत लगेगी दोस्तों। इसमें दिया भी हुआ है, दिस मेडिकेशन में कॉज ड्राउजीनेस इन एन ओकेशनल पेशेंट, सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव व्हीकल्स और ऑपरेट मशीनरी फॉर 4 to 6 hours आफ्टर टेकिंग द लास्ट डोज। तो दोस्तों, इस दवा को पीने के बाद आपको नींद लग सकता है। पहले दोस्तों टॉरेक्स कफ सिरप बंद हो चुकी है दोस्तों, उसके बाद आई है टॉरेक्स कफ सिरप। दोस्तों ये आपकी खांसी को तो ठीक करेगी दोस्तों। अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो ये आप इसे ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास दूसरे ऑप्शंस भी हैं। आप कोई आयुर्वेदिक कफ सिरप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको और भी अच्छे वीडियो देखने को मिलेंगे। थैंक यू दोस्तों, मेरा नाम है प्रवीण अग्रवाल।